इस सीजन में कोल्ड भी बहुत ज्यादा बच्चों को है, और फिर क्या स्कूल जाने वाले बच्चों के साथ ही होता है, अगर स्कूल में एक बच्चे को कोल्ड हुआ है तो फिर झट दूसरे बच्चों को फिर इन्फेक्शन पकड़ लेता है। तो मैं यही अब पूछूंगी कोल्ड के बारे में। तो मामा जी, जो कोल्ड आजकल चल रहा है ये सीजन वाला चल रहा है, यूपेटोरियम पर दवा जो है एक बार 200 पार में, एक बार फिर से आप दवाई का नाम बता दीजिए। यूपेटोरियम पर एक बार 200 पार में दे दिया जाए। अगर बच्चा कमजोर है या पास 200 एक बार दिया जाए, इससे वो कोल्ड नहीं सफर करेगा। वैसे जनरली कोल्ड की मेडिसिन है, ब्रायनिया है, मेलाडोना है, स्टक्स है, जेल्सिन है, 4 दवाएं हैं जो इस दिन में बच गए। अगर सूखी खांसी आ रही बच्चे को, तो सूखी खांसी आती है, इसी खांसी में जैसे खांसते वो चेहरा उसका वो हो जाता है, कुछ नहीं निकलता है, उस कंडीशन में बच्चे को जो है मेलाडोना, ये जो स्पॉन्जिया इस पावर में अल्टरनेट करके दिया जाए तो वो ठीक हो जाए। अगर सूखी खांसी है, कुछ नहीं निकलता है, गले में तकलीफ होती है, उस कंडीशन में और चेहरा चढ़ा रहता है, तो मेलाडोना 30 का दिन में 4 मछली 4 बार उसका प्रयोग करें। सूखी खांसी है, सूखी खांसी है ना, कुछ और ये खों करता है, जैसे आवाज जैसे गला छिल जाता है, तो उसमें गला छिलने में मेलाडोना काम आएगा। नेक्टर इसमें गला नहीं छिलता, इसमें पूरा जो है जरा से हरकत करता है तो खांसी बढ़ जाती है। तो जब शांत रहता है तो खांसी नहीं आती है, अगर उसने करवड़ी बदला तो खांसी आ गई, उसकी इसमें ब्रायनिया, इसका प्रयोग करें। तो ये देख लिया आपने। अच्छा मामा जी, खांसते खांसते कभी उल्टी हो जाती है, कफ निकलता है, उस कंडीशन में ब्रायनिया, एंटीटॉट और स्पॉन्जिया, 3 दवाएं प्रयोग किया जाए तो उसमें किसी कंडीशन में का पूरा जकड़ा रहता है सीने में और निकलता नहीं है, उसकी इसमें केवल जो है एंटीटॉट और एपिकॉप और ब्रायनिया, 3 दवाएं अगर क्रम से दिया जाए करके कवर हो जाए। कितना अच्छा आपको जानकारी मिल रही है आज इस वीडियो के थ्रू।